सो यार आपको ना हिमालयन की आवाज़ सुनाता हूँ। यहाँ 3 हिमालयन कड़ी है, पहले इसकी आवाज़ सुनाता हूँ, इंजन है, सुनना कैसी है इसकी। अब ये वाली हिमालयन है, इसकी आवाज़ सुनाता हूँ। उसकी तो भाई ट्रैक्टर जैसी आ रही है आवाज़। अब इसकी सुनो, सेम कलर है, इसमें हल्की सी आवाज़ है, ठीक है। अब लेके चलता हूँ तीसरी हिमालयन पे, वो वहाँ खड़ी। अब इसकी आवाज़ सुनो, इस वाले की आवाज़ कम है। यार आरी की बाइक्स में हर बाइक अलग साउंड कर रही है, अब समझ नहीं आ रहा क्या चीज़ है। अगर किसी को पता है तो कमेंट करो ताकि बंदों को सोल्यूशन मिल पाए, जो अगर फेस कर रहा है, कोई ऐसा इशू फेस कर रहा है जो हर बाइक अलग अलग साउंड कर रही है। इंजन सारा एक है, आवाज़ें अलग है, ये नहीं समझ आया।